हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो देखिए, आज मैं इन तीन उनसे जो कि मेरे पास ऐसे ही रखी हुई थी, उनसे आपके लिए ना एक बहुत ही एकदम घंटी वाला और सुंदर सा है ना पर्स बनाने वाली हूँ, जिसमें मैं ना ये देखिए, आपको आवाज़ समझ आ रही है? तो ये वाली घंटी यूज़ करने वाली हूँ। ये देखिए, घंटी वाला मैं आपके लिए बनाने वाली हूँ। तो इसे ना फटाफट से ना हम शुरू करते हैं बिना टाइम गंवाए। और हाँ, अगर आपको ये पसंद आ जाए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और हाँ, आप लाइक करना बिल्कुल भूल जाते हैं, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर लेना। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए हमारी ये 2 प्लाई की वूल है और ये 3.50 mm का हमारा क्रोशिया है। तो चलिए इसे शुरू करते हैं। शुरू करने के लिए हमें क्या करना होगा, ये देखिए, इस तरह से है ना, इसमें हम पहले नॉट लगा देंगे। ठीक है, नॉट लगाने के बाद इसमें हमें 1 2 3 4 5 चेन लेंगे और ये देखिए, यहीं पे डाल के लास्ट वाली चेन में डाल के इसे ज्वाइन कर लेंगे। उसके बाद में 1 2 3 चेन लेंगे और 3 चेन लेके यहाँ पे एक डबल क्रोशिया, एक और डबल क्रोशिया और एक ये चेन, तो 3 डबल क्रोशिया हो गए। फिर हम इसमें 2 चेन लेंगे और फिर से 3 डबल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, फिर से 2 चेन लेंगे और फिर से यहाँ पे हम 3 डबल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, फिर से 2 चेन लेंगे और फिर से हम यहाँ पे ना 3 डबल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, ये देखिए, तो हमने 4 बार 3 डबल क्रोशिया बना लिए हैं। उसके बाद में एक चेन लेंगे और जो हमने यहाँ पे ये चेन ली थी ना, इसमें लास्ट वाली में डाल के एक इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे। मतलब सिंपल क्रोशिया है ना, इस तरह से। इससे क्या होगा, ये एक चेन हो जाएगी और एक ये चेन, तो 2 चेन हो जाएंगी। ठीक है, उसके बाद में हमें क्या करना है, यहाँ पे 1 2 3 चेन लेनी है और इसी में डाल के यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक ये चेन, तो 2 डबल क्रोशिया हो गए। उसके बाद में जो हमने 3 डबल क्रोशिया बनाए थे, उनके बीच में डाल के एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। ठीक है, फिर हम यहाँ पे 2 चेन में आ जाएंगे। यहाँ पे हमें 2 डबल क्रोशिया बनाने हैं, 2 चेन लेनी है और फिर से यहाँ पे 2 डबल क्रोशिया हम बना लेंगे। ठीक है, ये देखिए इस तरह से। उसके बाद में ये अगली चेन में एक डबल क्रोशिया, फिर उससे अगली चेन में एक डबल क्रोशिया, फिर हम यहाँ 2 चेन पे आ गए, तो यहाँ पे हमें 2 डबल क्रोशिया बनाने हैं। 2 चेन लेंगे और फिर से 2 डबल क्रोशिया। ठीक है, तो जैसे हमने ये और ये बनाए हैं ना, ऐसे ही हम पूरे में बना लेंगे। ठीक है, देखिए बीच में जो चेन है उसमें हमें 2 डबल क्रोशिया, 2 चेन और 2 डबल क्रोशिया बनाने हैं। उसके बाद में जो ये 3 डबल क्रोशिया हैं, इनके बीच में हमें 2 डबल क्रोशिया इस तरह से बनाने हैं। तो इसी तरह से हम ये पूरा कंप्लीट करके फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए, इस तरह से ये हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम यहाँ पे ना एक चेन लेंगे और जो ये हमने ना शुरू में जिसे हमने डबल क्रोशिया माना था और चेन ली थी, यहाँ पे डाल के एक सिंपल क्रोशिया बना देंगे। उसके बाद में फिर से 3 चेन लेंगे और इसी चेन में डाल के एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। और अब हमारे जितने ये डबल क्रोशिया हैं के बीच में सब में हम एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, ये देखिए कुछ इस तरह से। यहाँ तक हमने डबल क्रोशिया सभी के अंदर बना लिया है। उसके बाद में हम 2 चेन पे आ गए। यहाँ पे हमें सेम तरीके से ही बनाना है। ये देखिए, 2 डबल क्रोशिया, 2 चेन और 2 डबल क्रोशिया इस तरह से। और फिर
इन सब डबल क्रोशिया के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे। तो इसमें मैं आपको दिखा दूं कि यहाँ हमारे 3 डबल क्रोशिया थे, 3 डबल क्रोशिया के ऊपर 1 2 3 4 5 6 डबल क्रोशिया बने। उसके ऊपर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 डबल क्रोशिया बने। ठीक है, चैन तक हमने ये चैन तक गिने हैं एक साइड में। तो इसी तरह से ये बढ़ते जाएंगे। ठीक है, इससे ऊपर वाले में इससे ज़्यादा होंगे, फिर ज़्यादा। तो जितना हमें बनाना है उतना मैं आपको अभी बना के दिखाती हूँ। ये देखिए, इस तरह से हमने ना इसकी 4 लाइनें बना ली हैं। ठीक है, ये देखिए 1 2 3 4 लाइनें हमने बना ली हैं। और इसमें अगर हम डबल क्रोशिया गिने चैन के बाद तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 डबल क्रोशिया इसमें हो गए हैं। ठीक है, अब उसके बाद हम एक चैन लेंगे और फिर से इस चैन में डाल के एक सिंपल क्रोशिया बना लेंगे। और अब हम यहाँ पे ना दूसरा कलर लगाएंगे। ठीक है, ये देखिए, ये दूसरा कलर हम यहाँ पे ना ज्वाइन करेंगे। पहले इसमें ना नॉट लगा लेंगे इस तरह से, और यहीं पे डाल के एक सिंपल क्रोशिया बनाएंगे। 1 2 3 चैन लेंगे और फिर एक डबल क्रोशिया बना लेंगे, और ये वाला उनको हम अब कट कर देंगे। ठीक है, उसके बाद में हर एक में देखिए ये 2 डबल क्रोशिया हो गए, एक चैन और एक डबल क्रोशिया। उसके बाद अब हम सभी में एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। ठीक है, ये देखिए इस तरह से। ये डबल क्रोशिया इस तरह से हम इसमें बना लेंगे। देखिए हर एक डबल क्रोशिया में डाल के मैं डबल क्रोशिया बना रही हूँ। फिर ये चैन आ गई, यहाँ पे हमें सेम तरीके से करना है। पहले 2 डबल क्रोशिया बनाने हैं, फिर एक दो चैन लेनी है और फिर 2 डबल क्रोशिया बनाने हैं। ठीक है, और फिर इन सब में एक एक डबल क्रोशिया बना के यहाँ तक बनाने हैं। तो यहाँ तक बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि क्या करना है। तो ये देखिए, इस तरह से यहाँ से लेके हमने और यहाँ तक ये पूरा कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, इस तरह से देखिए, यहाँ से हमने शुरू किया, ये इस वाले चैन तक बनाया और फिर यहाँ तक। सिर्फ हमें इतना ही ये बनाना है। अब हम यहीं से इसे वापस ले चलेंगे। ठीक है, इसे हमें पूरा चकोर में नहीं बनाना है, सिर्फ 2 साइड ही इसमें बनानी है। फिर हम इसमें यहाँ पे 3 चैन लेंगे और ये देखिए, ये सभी में डालते हुए हम एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। बस जब हम इस चैन पे आएंगे तो यहाँ पे हमें ऐसे ही करना है, 2 डबल क्रोशिया, 2 चैन और 2 डबल क्रोशिया, और यहाँ तक ऐसे ही बनाएंगे। ठीक है, तो ये बना के यहाँ तक तब दिखाती हूँ। तो ये देखिए, हमारी 2 लाइनें इस तरह से कंप्लीट हो गई हैं। ठीक है, उसके बाद में हमें क्या करना है, यहीं से देखिए हमने लास्ट तक इसमें बना लिया था डबल क्रोशिया। 3 चैन लेंगे और फिर से सब में एक एक ऐसे ही डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे। ठीक है, तो हमें ना यहाँ पे कुछ नहीं बनाना है। अब ये मैं आपको दिखा दूँ, सिर्फ ये इन 2 साइडों में हमें ना अपना वर्क करना है। ठीक है, तो ये वाली लाइन भी हम सेम तरीके से कंप्लीट करेंगे। उसके बाद में हम इसमें ना दूसरा कलर लगाएंगे। ठीक है, तो ये कंप्लीट करके फिर मैं दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए, इस तरह से हमने 1 2 3 लाइनें ना इस दूसरे कलर की बना ली हैं। ठीक है, और ये सिर्फ हमने 2 साइड में वर्क किया है, ये आपको है ना मैंने समझा ही दिया था। अब हम इसमें ना ये तीसरा कलर लगाएंगे। ठीक है, तो ये तीसरा कलर लगाने के लिए देखिए इस तरह से हम पलट लेंगे। पहले इसमें नॉट लगाएंगे, इसके अंदर डालेंगे, इस तरह से खींच लेंगे और यहाँ पे इसे ज्वाइन करके 1 2 3 चैन लेंगे
और ये इस तरह से अगली चेन में डाल के हम डबल क्रोशिया बनाना शुरू कर देंगे इस तरह से। ठीक है, आपको समझ आ गया। इसी तरह से यहाँ तक बनाएंगे, यहाँ 2 डबल क्रोशिया, 2 चेन, 2 डबल क्रोशिया बनाएंगे और इसकी भी हम 3 ही लाइनें बनाएंगे। तो ये पूरी बना के फिर दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने इसमें ना, इसमें भी जो डार्क ग्रीन कलर है इससे भी 3 लाइनें बना ली हैं। ठीक है, तो ये देखिए ये कुछ इस तरह का हमारा बन के पूरा तैयार हुआ है। अब हम यहाँ पे हैं और हमें ना इसे सीधे की साइड ले आएंगे। देखिए जो ये इधर साइड से ना वो देखने पे समझ आ जाता है कि हमने ये बनाया हुआ है तो ये सीधा है। तो इसमें अब हमें क्या करना है, देखिए यहाँ पे और ये पीछे की साइड में इस तरह से डाल के हमें फंदा निकालना है और ये इस पे ना एक डोरी सी बनाते हुए जाना है इस तरह से। देखिए पीछे की, क्योंकि ये है ना, हाँ इस तरह से डबल क्रोशिया यहाँ पे बना हुआ है तो हम ये एक में 2 बार करेंगे। ठीक है, इस तरह से पीछे वाले में डाला, निकाला और ये इस तरह से बना निकाल दिया दोनों फंदों को ऐसे। ठीक है, ये देखिए पीछे वाले फंदे में डाला, इस तरह से निकाला और ये 2 हो गए और इन दोनों को एक साथ निकाल दिया। एक में ये 2 बार करेंगे हम, क्योंकि यहाँ पे ना ये डबल क्रोशिया इस तरह से आ रहा है, इस तरह से। ठीक है, ये देखिए और ये एक डबल क्रोशिया में हमें 2 बार ये बनाना है फंदा। ठीक है, अब देखिए ये चैन आनी शुरू हो गई है एक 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 का, तो इन सब में हमें इस तरह से डाल के एक एक बार में ही देखिए हर एक चैन में डालना है और ये फंदा इस तरह से निकालते जाना है। तो ये हमारी एक है ना डोली सी है ना, राउंड सा बनता हुआ चला जाएगा इस तरह से। ये देखिए आप देख भी सकते हैं। तो ऐसे ही हम है ना पूरे में कर लेंगे यहाँ पे भी, और ये यहाँ पे जो 2 चैन है यहाँ पे भी हमें 2 बार ही ये फंदा करना है। ठीक है, फिर यहाँ से यहाँ तक और फिर यहाँ से यहाँ तक और इधर, ये चारों कोनों पे हमारे इसमें करना है। और ये देखिए कुछ इस तरह का ये दिखाई देगा। तो ये पूरे में कर लेते हैं फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये मैंने पूरे में ये टोली सी बना ली है और ये देखिए ये देखने में है ना कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है। और ये देखिए ये हमने है ना यहीं पे लाके ये अब कट कर दिया है। ठीक है, अब ये हम है ना दूसरे वाला ये इस तरह से कलर ले लेंगे और इसमें हम है ना पहले अच्छे से ये नॉट लगा लेंगे। और नॉट लगाने के बाद कहीं पे भी एक जगह पे मैं आपको यहाँ पे दिखाती हूँ जहाँ पे ये है ना इस तरह का है ना वो आ रहा है। ठीक है, हम ये इस तरह से यहाँ से लेके इसे शुरू करेंगे। 1 2 3 चैन बनाएंगे और इसी में इस तरह से डाल के एक डबल क्रोशिया, और एक ये चैन थी तो 2 हो गया। फिर अगले में डालेंगे उसमें भी हम ये इसी तरह से 2 डबल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, फिर ये कोना आ गया, इस कोने के पास वाले में हम फिर से 2 डबल क्रोशिया। और ये बनाना कैसा है, देखिए पीछे से ये डालना है और ये इस डबल क्रोशिया में इस तरह से निकलेगा और ये बन जाएगा। अब हमें हर एक में एक एक बार बनाना है। सिर्फ जो ये 2 बनाने हैं ना वो हमें वहाँ पे बनानी है जहाँ पे हमारे डबल क्रोशिया इस तरह का आ रहा है। जहाँ पे सिर्फ चैन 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 और ये डबल क्रोशिया आ रहा है उस पे हमें एक एक ही बनाते जाना है। तो इसमें पूरे में हमें है ना सिर्फ एक एक ही डबल क्रोशिया बना के हमें ये है ना पूरा का पूरे है ना चकोर में ऐसे ही बनाते जाना है। और कोने पे हमें क्या करना है, इसमें भी 2 बनाने हैं और इसमें भी 2 बनाने हैं दोनों तरफ में, तो ये कोना अच्छे से बन जाएगा। ठीक है, तो ऐसे ही करके हम है ना ये पूरा कंप्लीट करेंगे। और इसकी हमें है ना 2 लाइनें बनानी है। देखिए कुछ इस तरह का दिखाई देगा और ये डोली ऐसे ऊपर की साइड आ जाएगी। तो ये 2 लाइनें हम इससे बना के फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से मैंने ना 2 लाइनें यहाँ पे बना ली हैं, ये देखिए। और 2 लाइनें बनाकर ये एक साइड हमने छोड़ दिया था और 3 साइड में हमने बनाया है। ठीक है, और सेम इसी तरह से मैंने एक और बना लिया है,
ये देखिए, बस ये दूसरा बनाते हुए आपको ये ध्यान रखना है कि इसकी और इसकी साइड दोनों एक ही होनी चाहिए। ये जो हम 3 साइड में बनाते हैं ना, वो हमें ना ये बीच में ही लाना है, ठीक है। तो बस ये ध्यान रखना है और कुछ नहीं, ठीक है। अब हम इसे इस पे इस तरह से, ये देखिए, एक सेकेंड, ठीक है। ये दोनों को अब हमें क्या करना है, देखिए, जब हम इसे है ना लगा के रखेंगे ना, ऐसे करके ऐसे लगाएंगे, तो ये ध्यान रखना है कि ये दोनों हिस्से हमारे एक साथ ही हों, इस तरह से, ठीक है। ये देखिए, इधर साइड भी यही है और इधर साइड भी यही है। तो इसमें बस इस तरह का है ना ध्यान रखना है, क्योंकि ये जब हम 3 साइड में ना बनाते हैं ना दूसरे में, तो वो है ना कुछ ना कुछ गड़बड़ हो ही जाता है और इधर उधर हो जाता है। तो आप ये ध्यान रखना और इसे पकड़ के तभी ऐसे लगा के तभी तीनों साइड में बनाना है ये, ठीक है। उसके बाद में हम देखिए, अब इन दोनों को एक दूसरे में इस तरह से ज्वाइंट करेंगे। देखिए, ये दोनों चेन में डाल के, देखिए इधर वाली में भी, इसमें चेन में भी और दूसरी तरफ की चेन में भी डाल के एक सिंपल क्रोशिया बना देंगे। फिर दोनों चेन में डालेंगे और ये सिंपल क्रोशिया बनाते जाएंगे, ठीक है, इस तरह से। ये देखिए, फिर अगले में डालेंगे, फिर ये सिंपल क्रोशिया, फिर इस तरह से, ये देखिए ये जुड़ जाएगा, ठीक है। तो ये पूरे को जोड़ लेते हैं, फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए, हमने है ना पूरे में इस तरह से इसे ज्वाइन कर लिया है, ठीक है। उसके बाद में हमें ना यहाँ पे ना बेल्ट लगानी होगी, क्योंकि ये पार्स हमारा इस तरह का है कि हम बेल्ट लगाएंगे तो ही ये अच्छे से बनेगा। तो इसकी बेल्ट लगाने के लिए हमें ना यहाँ पे क्या करना है, इस तरह से देखिए, ये चेन लेनी है और चेन लेके एक और चेन लेंगे, 2 चेन हो गई, और जो ये फर्स्ट वाली चेन थी ना उसमें डाल के इसे इस तरह से निकाल देंगे, ठीक है। उसके बाद हम ये फंदे को इस तरह से खींचेंगे और ये फर्स्ट वाले फंदे में ही डाल के एक पफ बनाएंगे, ये 2 और ये 3 का हमने पफ बना लिया और इन सबको एक साथ निकाल देंगे, ठीक है। उसके बाद में फिर से फंदे को खींचेंगे, इसके जो ये फंदा था इसमें डालेंगे और ये एक बार है ना क्रोशे के ऊपर हो गया है, ये 2 और ये 3, और इन 3 सभी को एक साथ इस तरह से निकाल देंगे। फिर यहाँ पे इस तरह से इसे खींचेंगे और फिर से पफ बनाएंगे। तो ये हमें पफ जब तक बनाते रहना है जितनी लंबी हमें ये चेन मतलब जो इसकी तनी है वो बनानी है, ठीक है। और ये तब तक बनाते हुए हम ये ऐसे सारे निकाल लेंगे। तो ये ऊपर तक मैं पूरा बना लेती हूँ, उसके बाद दिखाती हूँ। तो ये देखिए, इसी तरह से बनाते हुए मैंने इसकी जो है ना बेल्ट रखी है वो है ना थोड़ी लंबी रखी है साइड में डालने के लिए, ठीक है। तो ये इस तरह से हमने बनाया है। अब मैंने ना एक जो बड़ी सुई होती है उसमें ना ये ऊन डाल ली थी और इसमें मैंने इस बार है ना चेन लगाई है। तो चेन सिंपली ऐसे रख के, ये देखिए इस तरह से रख के, और इसमें छोटे छोटे है ना ऐसे टाँके लगा देंगे, ठीक है। इसमें ज़्यादा हमें कुछ ऐसा नहीं करना है, सिर्फ इस तरह से है ना छोटे छोटे है ना ये इस तरह से टाँके लगा देंगे। देखिए आपको कुछ दिखाई भी दे रहे होंगे। इस तरह से पूरे में लगाते हुए हम ये है ना चेन को इसमें ज्वाइन कर लेंगे। तो ये पूरी चेन ज्वाइन करने के बाद मैं दिखाती हूँ कि कैसी लग रही है। तो ये देखिए, हमने है ना इसमें इस तरह से है ना ये चेन बहुत अच्छे से लगा ली है, ये देखिए, ठीक है। उसके बाद में अब हम इसमें ना घंटी लगाना शुरू करेंगे। तो ये मैंने ना देखिए बड़े वाली घंटी ले ली है, और ये घंटी जो मुझे पड़ी थी वो 2 या 2.5 रुपये की एक पड़ी थी, ठीक है। ये वाली जो घंटी है वो 2-2.5 रुपये की एक हमें पड़ी है, ठीक है। तो ये हम इसमें लगाएंगे। मैं इसे सिंपल तरीके से लगा रही हूँ क्योंकि बहुतों को है ना समझ नहीं आता है कि
जब हम है ना इसे क्रोशिया से है ना लगाते हैं तो वो सही से नहीं हो पाता। तो मैंने ये सिंपल तरीके से रखी है। देखिए इसमें ये ऊपर की साइड में ये बना हुआ है, ठीक है। इसमें हम क्या करेंगे, ऐसे इसके कोने पे, यहाँ पे एक कोने पे लगाएंगे और ये हम, एक सेकेंड ये निकल गया इसमें से, ये देखिए इस कोने पे ऐसे डालेंगे और इस तरह से इसके बीच में से हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए, तो ये अच्छे से यहाँ पे हो गया। अब इसमें है ना हम ये डाल के, ये देखिए, और यहाँ पे है ना इसे जॉइन कर देंगे। ये देखिए इस तरह से, ठीक है। यहाँ पे अच्छे से ना 2-3 बार है ना नॉट लगा देंगे और ये यहाँ पे है ना जुड़ जाएगी, ठीक है। ये देखिए, उसके बाद में ना इसी धागे को इस तरह से निकाल के आगे की साइड ले जाएंगे। यहाँ पे ये इतनी सफाई से ले जाएंगे कि यहाँ पे दिखाई भी नहीं देगा। ये देखिए, और इसमें हम ये दूसरी घंटी लगा देंगे, ठीक है। और इस तरह से तो ये घंटी इसमें लगा लेंगे और जितनी हमें चाहिए उतनी हम इसमें लगा लेंगे। तो ये पूरी लगा के फिर दिखाती हूँ। ये देखिए कितने अच्छे से आपको आवाज़ आ रही होगी, और मैंने इसमें सिर्फ 4 लगाई हैं अभी। ये देखिए सिर्फ 4 लगाई हैं। और मैं आपको ये भी दिखा दूँ कि ये अंदर से भी काफ़ी बड़ा है। छोटे ही नहीं, इसे ना बड़े भी सब है ना बहुत अच्छे से ले सकती हैं। और ये देखिए काफ़ी बड़ा है ये अंदर से, अगर आप देखेंगे तो इसमें फ़ोन ही नहीं बहुत सारा सामान भी आ सकता है। तो ये देखिए मैंने इसका बैकग्राउंड चेंज किया है, तब जाके ये है ना अच्छे से दिखाई दे रहा है। तो ये देखिए हमारा है ना इस तरह से है ना ये पर्स बन के ना पूरा तैयार हुआ है, और ये देखने में है ना इस तरह का लगा है। ये देखिए ये साइडों से इस तरह का है, और ये नीचे। अगर आपको इसे और भी अट्रैक्टिव बनाना है या इसमें ना ज़्यादा और अच्छे से दिखाना है, तो जैसे मैंने ये सिर्फ 5 है ना यहाँ पे लगाई हैं, वो आप है ना ये यहाँ पे भी ऐसे लटकाते हुए लगाएंगे तो ये और अच्छा लगेगा। या फिर दूसरी साइड में यहाँ पे भी लगा लीजिए तो और भी ये सुंदर लगेगा, ठीक है। तो ये मुझे इतना ही सही लग रहा था तो मैंने ये इतना ही बनाया है। और ये देखिए ये दोनों तरफ से ही बहुत सुंदर लगता है, काफ़ी प्यारा ये देखने में भी है। आपको ये कैसा लगा है मुझे एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताना। चलिए मिलते हैं अब एक नई वीडियो के साथ। बाय एवरीवन एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। एंजॉय दिस वीडियो।